मैं 3 महीने हर्बल टी पी ली है। हाँ जी। ਤੇ ਉਹ ਹੁਣ ਜਦੋਂ मैं पीनी है ना तो मेरा साह खुश्क जिहा हो जाता है। क्या हो जाता है, क्या बता रही है? खुश्क हो जाता है अच्छा, साह। खुश्क खुश्क अच्छा, गला खुश्की शुष्क हो जाता काफी हो है। जाती है। हाँ, जो चिकनाई है ना हाँ। उसको खत्म करता है, तो उसमें शहद डाल दिया करो। अच्छा, उससे और क्या लाभ मिला आपको? लाभ क्या मिला 3 महीने से ले रहे हो तो? लाभ से बहुत डॉक्टर साहब मिले। क्या क्या लाभ मिला बताओ? लाभ से वो नजला जुकाम ठीक हो गया और खराटे ठीक हो गए थे। खराटे ठीक हो गए ना? देखो मैं यही हाँ कहता जी। हूँ, जिनका खराटे ठीक हो गया समझ लो हार्ट की बीमारी खत्म होगी। जिनके खराटे आते हैं तो समझ लो हार्ट की बीमारी उसको होने की बहुत ज़्यादा संभावना रहती है, क्योंकि रात को एकदम अचानक हार्ट का होता है। तो जिनके खराटे खत्म हो जाते हैं समझ लो हार्ट की बीमारी आधी उसकी खत्म होगी है, आधी तो क्या 90% खत्म होने लग जाती है, क्योंकि खराटे के कारण ही हार्ट कम कवर कर काम करता है। तो ये बहुत ही ज़बरदस्त इफेक्ट डालता है, और क्योंकि कोलेस्ट्रॉल भी कम हो जाता है, ये भी इसका इफेक्ट आता है। तो जो खराटे खत्म हो गए, देखो मैं यही कहता हूँ दुनिया को, भैया यूज कर लो, अच्छा रहोगे, क्योंकि बीमारी को पालना भी बीमारी हो जाती है। अब हर्बल चाय हमने बनाई इतनी अच्छी है, बनी इतनी, वाकई में हमने तो देखो पूरी अच्छी तरह मेहनत करी है, वाकई में मेहनत करी है, और अच्छी बनाने की कोशिश कर रहे हैं, और भी अच्छी बनाने की कोशिश करें। तो अपने यूज करो और बहुत ही अच्छा लाभ मिलेगा आपको। हर्बल चाय तो वाकई में कमाल कर देती है।